एवरीवन, तो आज है संडे और यहाँ पर अभी मैं बना रही हूँ लंच दोपहर का। चिली चिकन और फ्राइड राइस। तो किसको किसको चिली चिकन फ्राइड राइस खाना पसंद है आप लोग कमेंट करके बताना। तो चलिए दिखाती हूँ मैं फ्राइड राइस। और यहाँ पर बन रहा है चिली चिकन। तो यहाँ पे पकौड़ा मैंने फ्राई कर लिया है गाइस चिली चिकन के लिए। तो बना रही हूँ अभी चिली चिकन। कैप्सिकम और प्याज फ्राई हो रहा है और यहाँ पे तो राइस बन चुका है, बन चुका है। आप लोग देख सकते हो चिली चिकन और फ्राइड राइस। तो पसंद है आप लोग कमेंट करके बताना। अगर मेरा वीडियो पसंद आएगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करना। बाय बाय।